एक तो अपनी डाइट को कम करें। हर्निएशन जो है वो कई दफ़ा बहुत ज़्यादा खाने से भी हो जाती है, तो डाइट को अपनी कम करें। अपनी डाइट में प्रोटीन का इस्तेमाल जितना ज़्यादा कर सकते हैं वो करें। अंडे, चिकन, बीफ, मटन, फिश इसका इस्तेमाल करें। फास्टिंग ट्राई करें, फास्टिंग बहुत अच्छी है बॉडी को रिपेयर करने के लिए, रीसेट करने के लिए। शुगर, कार्ब्स और कुकिंग ऑयल्स ये अपनी डाइट से निकालें, ये बॉडी में इन्फ्लेमेशन करते हैं और प्रॉब्लम करते हैं। 2 लीटर नमक वाला पानी पिए ताकि जिस्म साफ हो, आपकी बॉडी डिटॉक्स हो। एंड अगर एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर सकते हैं तो वो आपके जिस्म के लिए बहुत फायदेमंद है। एक्सरसाइज करें और अपनी नींद पूरी करें, बिकॉज जितनी बॉडी की हीलिंग और रिपेयर है वो नींद के वक्त होती है। सो अपनी 8 घंटे की नींद पूरी करने की कोशिश करें।